एक बगीचे में एक तोता रहता था। उसके बगीचे में न फल थे न दाने। भूखा तोता रोज पास के एक इंसान के घर की खिड़की पर जाकर खाना मांगता। इंसान दयालु था, वह तोते को प्यार से खिलाता। एक दिन वो इंसान खुद बहुत गरीब हो गया, घर में कुछ भी खाने को नहीं बचा। ये देखकर तोता उड़ गया और दूर के खेतों से दाने लाकर इंसान के साथ बैठकर खाने लगा। इंसान की आंखों में आंसू आ गए। उस दिन से दोनों सच्चे दोस्त बन गए, एक इंसान और एक तोता जो एक दूसरे का भूख मिटाते थे। वीडियो अच्छा लगा ना बेटा? चैनल को सब्सक्राइब कर दो।